एडमिंटन से 3 घंटे की ड्राइव और सामने खुलता है नेचर का ये अमेजिंग व्यू, नॉर्डिक का क्रिसेंट फॉल्स। हरे भरे जंगल के बीच से जाती ये पगडंडी हमें उस संगीत की ओर ले जाती है जो केवल गिरते हुए पानी की गूंज से बनता है। लकड़ी की सीढ़ियां, छोटे छोटे डेक, हर मोड़ पर बदलता हुआ दृश्य, जैसे प्रकृति हर बार नया चित्र उकेरती हो। यहाँ जब पानी चट्टानों से टकराकर नीचे गिरता है तो उसकी गूंज हमें याद दिलाती है कि सच्ची ताकत खामोशी में नहीं, बहाव में होती है। क्रिसेंट फॉल्स सिर्फ एक झरना नहीं, ये धरती और आकाश का मिलन है, एक गीत है जो आत्मा को छू जाता है। अगर आप जीवन की भागदौड़ से थक गए हैं तो यहाँ आइए, बैठिए, देखिए और महसूस कीजिए कि इंसान कितना छोटा है और प्रकृति कितनी असीम।